الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثروا من ذكر هذه اللذات اي الموت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما جاءه رجل فقال يا رسول الله متى الساعه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اعددت لها فقال يا رسول الله ما اعددت لها من كثير صلاه ولا صوم ولا صدقه ولكني احب الله ورسوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من احب رواه البخاري میرے محترم بھائیو ہر انسان کی موت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ یہ چل چلو کا جہان ہے یہ رہنے کا جہان نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے تھوڑے ہی بندے ہیں جو اس کو سمجھتے ہیں اکثرہم لا یعقلون اکثر سمجھتے نہیں ہیں بات کو ہر فرشتہ ہر موت جس انسان کی آتی ہے جس کے پاس فرشتہ آتا ہے اور پھر اس کی روح قبض کر کے چلا جاتا ہے ہمیں وہ یہ پیغام چھوڑ جاتا ہے کہ جیسے میں آج آیا ہوں کل میں نے تمہارے پاس دوبارہ آنا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کا کیا مطلب ہے ہر آدمی کی موت پہ ہم یہ جملہ بے سمجھی میں کہہ جاتے ہیں جس کا مطلب یہ ہوتا ہے یا اللہ صرف اسی نے نہیں جانا تھا یہ آج گیا ہے کل اس کے بعد ہم بھی آ رہے ہیں یہ اس کا مطلب ہے انا الیہ راجعون کہ اے اللہ ہم بھی تیرے پاس واپس لوٹنے والے ہیں اس کے ایام پورے ہو گئے تھے ہمارے کچھ باقی ہیں یہ چند دنوں میں ختم ہو جائیں گے ہم بھی آ جائیں گے اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کسی نے پوچھا من احزم الناس ومن اقیس الناس یا رسول اللہ سب سے زیادہ سمجھدار آدمی کون ہے سب سے زیادہ عقل مند شخص کون ہے سیانا آدمی کون ہے میرے آقا مدنی علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب یہ تھا آپ نے فرمایا اکثرہم ذکرا للموت و اکثرہم استعدادا للموت اولئک ہم الاقیاس فانہم ذهبوا بکرامت الدنیا و شرف الاخرہ آپ نے فرمایا جو لوگ موت کو سب سے زیادہ یاد رکھتے ہیں جو لوگ موت کی سب سے زیادہ تیاری کرتے ہیں یہی لوگ سمجھدار ہیں پھر آپ نے فرمایا یہی لوگ ہیں جو دنیا بھی لے اڑے اور آخرت بھی لے اڑے دنیا بھی انہی کی اور آخرت بھی انہی کی آخرت کی تیاری کرنے والا ہی سمجھدار ہے آخرت کی تیاری سے غفلت میں رہنے والا نادان ہے قرآن کہتا ہے انما یتذکر اولو الالباب جو لوگ قرآن کی باتیں سن کر اس سے نصیحت حاصل کر لیتے ہیں ان میں عقل ہے یعنی جو لوگ قرآن کی باتیں سن کر اس سے نصیحت حاصل نہیں کرتے یہ بے عقل ہے عقل مند انسان وہ ہے جو آخرت کی تیاری میں لگا ہوا ہو ایسا کوئی عمل ہماری زندگی سے سرزد اور صادر نہ ہو رہا ہو جسے آخرت خراب ہوتی ہو جس آدمی کی آنکھوں کے سامنے آخرت ہوتی ہے اس کی چال اس کے طور اتوار اس کے ڈھنگ اور ہوتے ہیں جن کے سامنے دنیا ہوتی ہے ان کے ڈھنگ اور ہوتے ہیں ایک صحابی ابو الدحداح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا کہنے لگا یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے اس کے کھجور کا درخت میرے گھر کے اوپر اس کی شاخیں لٹکی ہوئی ہیں وہاں سے دانے گرتے ہیں کھجور کے اور وہ میرے گھر میں آتے ہیں میرے بچے اس کو اٹھا کر کھاتے ہیں لیکن وہ آدمی آتا ہے اور آ کر وہ کھجوریں چھین لیتا ہے آپ اس کو تھوڑا کہہ دیں کہ وہ میرے بچوں کے منہ سے بھی کھجوریں نہ نکالا کرے کوئی یہ بھی نکال لیتا ہے آپ نے اس کو بلوایا وہ مسلمانوں میں شمار ہوتا تھا نہیں منافق تھا آپ نے اس کو بلوایا کہا بھائی یہ کھجور کا سودا میرے ساتھ کرتے ہو یہ درخت مجھے دے دو اس کے بدلے میں تمہیں جنت کا درخت دوں گا
तो वो कहने लगा, क्योंकि वो आखरत वाला नहीं था, वो दुनिया वाला था, वो फिर दाएं बाएं बातें करने लगा, जी ये तो दरख्त मुश्किल है, कोई और दे सकता हूँ। बिल आखिर बिन दिए चला गया। सहाबी ये बात सुन रहे थे, अबू दहदाह भागे भागे गए उस आदमी के पास, उस मुनाफिक के पास जो मुसलमानों की शक्ल में रहता था। कहा भाई ये दरख्त मुझे दे दो। कहने लगे मैंने अल्लाह के नबी को नहीं दिया, तुम्हें कैसे दूँगा। तो ये कहने लगे कि अच्छा ऐसा करते हो, इस दरख्त के बदले में मेरा वो पूरा बाग ले लो जो फलां जगह खजूरों से भरा हुआ है। तो वो कहने लगा आप संजीदा होकर कह रहे हैं ये बात। मैंने कहा संजीदा होकर कह रहा हूँ। का पूरा बाग, का पूरा बाग। एक रिवायत में है कि उसमें 40 बाग थे, एक रिवायत में है कि 100 से भी ज़्यादा बाग थे। तो उसने कहा हाँ मैं बिल्कुल तैयार हूँ। अब देखें सोच का फ़र्क है, कोई आखरत का दिलदादा होता है, कोई दुनिया का दिलदादा होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का फरमान है, इरतहलत दुनिया मुदबिरा वरतहलत आखिरत मुकबिला। लोगो दुनिया दौड़ी जा रही है, आखरत दौड़ी आ रही है, तुम क्या करो। कफकोनो मिन अबना आखिरा वला तकोनो मिन अबना दुनिया। तुम आखरत वाले बनना, दुनिया वाले ना बनना। आखरत के दिल दादे बनना, दुनिया के दिल दादे और चहीते ना बनना। तो यहाँ जो सहाबी हैं वो आखरत का दिल दादा है, जो मुनाफिक है वो दुनिया का दिल दादा है, उसके नज़दीक दुनिया की कीमत है। जो सहाबी ने कहा कि आप ये पूरा बाग मुझसे ले लें, उसके बदले में ये खजूर का एक दरख्त मुझे दे दें, वो राज़ी हो गया, इसलिए उसको दुनिया नज़र आ रही है। और वह इस सहाबी को नादान समझ रहा है कि इतना भोला आदमी एक दरख्त देकर 100 दरख्त, एक दरख्त लेकर 100 दरख्त दे के जा रहा है। बाद उन्होंने 600 तक भी लिखा है, सैकड़ों दरख्त देकर एक दरख्त ले रहा है, कि तो बिल्कुल बेवकूफ़ है। और सहाबी उसको नादान समझ रहा है कि इस आदमी ने जन्नत का सौदा नहीं किया, अल्लाह के नबी इसको एक दरख्त के बदले में जन्नत के दरख्त देना चाहते थे, इसने उसको कबूल नहीं किया। सहाबी की नज़र में यह नादान और भोला है कि इसने आखरत के सौदे को ठुकरा दिया, और उसके नज़र में सहाबी नादान है कि 600 खजूर के दरख्त देकर सिर्फ एक को लेने आया खड़ा है। तो उन्होंने कहा मैं तैयार हूँ। उस सहाबी ने वो दरख्त लिया और अल्लाह के नबी के पास आ गया। कहने लगे या रसूल अल्लाह, वो दरख्त मैं लेकर दूँ तो मुझे भी वो इनाम मिलेगा। आपने फरमाया हाँ तुम्हें भी वो इनाम मिलेगा। कहा जी वो दरख्त मैं लेकर आया हूँ, ये दरख्त आपके लिए हाजिर खिदमत है, जहाँ चाहें इसको खर्च करें। तो आपने फरमाया कैसे लिया। कहा जी पूरा बाग देकर एक दरख्त लिया है। कहा सौदा आपने नफ़े का किया है। मेरे अजीज भाइयों, ये नज़रों का फ़र्क है, निगाहों का फ़र्क है। इसकी निगाह आखरत की है, उसकी निगाह दुनिया की थी। दुनिया वाले बर्बाद हुए, आखरत वाले कामयाब हुए और पार लगे। मेरी और आपकी ज़िंदगी का महवर, वो मेन सेंट्रल किली जिसके गिर्द ज़िंदगी का पहिया घूमता है, वो आखरत होनी चाहिए। हमारा बोलना, चलना, किसी से बात करना, किसी को चीज़ देना, किसी से रोक लेना, वो सब आखरत की बुनियाद पर हो। इससे ज़्यादा खूबसूरत ज़िंदगी नहीं है, इससे ज़्यादा पुरसकून ज़िंदगी नहीं है। एक आदमी दुनिया का दिल दादा है, एक आखरत का दिल दादा है, इन दोनों की लाइनें ही अलग हैं, इन दोनों के साथ अल्लाह का मुआमला ही अलग है। मेरे सरकार ने फरमाया मन कानत दुनिया हम्महू। एक वो आदमी है जिसका गम, जिसका ओढ़ना बिछोना दुनिया है। दूसरा कवा मन कानत आखिरत नियतहू, जिसकी नीयत, जिसकी फिक्रें आखरत की होती हैं। अब ये लाइनें अलग अलग चलाई मेरे आका ने। जिसकी सोच दुनिया की है, ओढ़ना बिछोना दुनिया का ही है, वो दुनिया को सामने रख कर फैसले करता है। उसी पर वो गाहक से मामला करता है, उसी पर वो रिश्तेदारों के साथ उड़ने बैठने, खुश शादी खुशी गमी में शिरकत के फैसले करता है। जहाँ उसकी नाक ऊंची होती हो, जहाँ उसको पैसा और मादी नफ़ा आता हो, उसके फैसले उस तरफ चलते हैं। जहाँ उसको दुनियावी नफ़ा ना होता हो, नाक नीचे होती हो, इज्जत का मसला बनता हो, वो दीन को रौंद डालता है। इन दोनों की अलग अलग ज़िंदगी है। सरकार फरमाते हैं जिसका ओढ़ना बिछोना दुनिया होकर रह जाए, इसी बुनियाद पर फैसले होते हों। फर्रक अल्लाहु अलैहि अमरहु, अल्लाह उसके काम बखेर देता है, उसकी ज़िंदगी बखेड़ों में गुजरवा देता है। सारी ज़िंदगी उलझन, टेंशन, डिप्रेशन, टेंशन, परेशानियों में ऐसा फंसता है, मरते दम तक सुख सुकून से वाकिफ ही नहीं होता। दूसरा
फरमाया जाला फ़क्रहु बैन आइनैह, दुनिया के दिलदादे को अल्लाह यह परेशानी और सज़ा देता है कि हर वक्त गुर्बत उसकी आँखों के सामने रहती है। है माल, माल की कमी का एहसास उसे दामनगीर रहता है। वो कभी ये नहीं समझता कि मुझे अल्लाह का दिया हुआ बहुत है। वो इसी हिर्स व हवस में मर जाता है। तो हिर्स व हवस को छोड़ मियाँ, मत देस बदेस फिरे मारा, कज़ाक अजल का लूटे है दिन रात बजा कर नकारा। एकदम फरिश्ता आता है, रूह लेकर चला जाता है। तो अल्लाह ताला इसको गुर्बत दिखलाता है हर वक्त। तीसरा, वलम यातिही मिन दुनिया इल्ला मा कुतिबला, ये सारा दिन दुनिया की फिक्र में रहने वाला, हलाल हराम जायज़ नाजायज़, नमाज बाजमात बेजमात, ज़कात की अदायगी अदम अदायगी, उशर का देना ना देना, सही तोलना गलत तोलना, पैसा सही लाना गलत लाना, इसकी परवाह किए बगैर पैसे के कमाने में रहता है। आका फरमाते हैं अल्लाह फिर भी माल उतना देता है जितना इसके मुकद्दर में माँ के पेट में लिख दिया गया था। सारी ज़िंदगी पैसे की दौड़ लगाई, एक रुपया भी इजाफी न बना सका, वही लेकर गया दुनिया से जो अल्लाह ने वैसे ही लिखा था। अगर ये हलाल कमाता तो भी यही मिलता, हराम कमाया नाजायज़ कमाया, हक दबाए लोगों का माल दबाए, बहनों की जायदादें दबाई, लोगों को उनके हकूक नहीं दिए, कर्जे खा गए पी गए, नमाजें छोड़कर गाहकों को टाइम दिया, फिर भी उतना ही कमाया जितना उसको हलाल कमाने की सूरत में मिलना था। क्या तीर मारा है, क्या नादान निकला है। खुदा भी हाथ से गया, दुनिया भी हाथ से गई। एक दूसरा है, वमन कानत आखिरत नियतहु, जिसकी नीयतें फिक्रें सोचें महवर आखिरत होता है, उसके साथ अल्लाह क्या करता है, जमा अल्लाहु लहु अमरहु, अल्लाह उसके काम समेट देता है, बखेड़ों में नहीं डालता, अल्लाह उसकी ज़िंदगी के सारे काम सुलझाता चला जाता है। दूसरा, अल्लाह ताला जअला गिनाहु फी क़ल्बिह, उसके दिल को मालदार कर देता है। वो समझता है अल्लाह का दिया बहुत है, वो टेंशनों का शिकार नहीं होता, हिर्स व हवस का शिकार नहीं होता, वो पैसे की खातिर मारा मारा नहीं फिर रहा होता। मुकद्दर की रोज़ी मिलती है कैसे, अततहु दुनिया वही राहिमा, मेरे आका ने फरमाया इसको भी मुकद्दर की मिलती है, उसको भी मुकद्दर की मिली थी, लेकिन दर बदर की ठोकरें खा के, काम के बखेड़े देखकर, गुर्बत के एहसास देखकर, उस आदमी को भी मुकद्दर की मिली थी, लेकिन परेशानियों के साथ, टेंशनों के साथ और ज़िल्लतों के साथ, और जिस आदमी ने आखरत को सब कुछ बनाया इसको भी मिली है, लेकिन अततहु दुनिया वही रागिमा, इस नेक आदमी को दुनिया अल्लाह कदमों में डाल देता है इस तरह कि दुनिया जलील होकर आती है। अल्लाह सच्चा है, अल्लाह का नबी सच्चा है, कुरान सच्चा है, मेरे नबी का फरमान सच्चा है। आजमा कर देख लें, आंखों के सामने आखरत को लाए ले आए, कोई फैसला खिलाफ शरीयत ना करें, आप जिंदगी का कोई फैसला कोई इकदाम खिलाफ शरीयत ना करें, फिर देखें अल्लाह कैसे कामों को समेटता है, अल्लाह ताला कैसे दिल को गिना देता है, और कैसे अल्लाह ताला इज्जत की रोज़ी देता है, कदमों में डालता है। रोज़ी जलील होकर आएगी, आप नहीं रोज़ी की खातिर जलील होंगे। चंद रोज़ की ज़िंदगी है मेरे भाइयों, बहुत नादानी है अल्लाह को नाराज़ करके जाना, वल्लाह बहुत नादानी है अल्लाह को नाराज़ करके जाना। ये कोई मिंबर मौलवी का मसला नहीं है कि हमें यहाँ बिठाया है तो मेरे ज़िम्मे में यही बातें करूँ तुम्हें, नहीं, ये ज़िंदगी है, ये आने का मकसद है। मेंबरों से उतार दो फिर भी यही बात है, मेंबरों पे बिठा दो फिर भी यही बात है। मकसद ज़िंदगी बता रहा हूँ जो मेरा भी है और आपके भी है। इस मकसद को भूल कर भी कोई कामयाब हुआ है, चल चला हुआ है, आगे पीछे लाइनें लगी हुई हैं, लेकिन जो मकसद पूरा करके जा रहा है वही कामयाब है। सबने यहाँ से गुजर जाना है, कोई बन गया रौनक झुपड़ियाँ दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई रेत गरम ते पल चलिया, कोई मज़ू में ऐशो इशरत में यहाँ से गया। हर एक की ज़िंदगी अलग अलग थी, लेकिन झोंपड़ियाँ भी छोड़ी, महल्लात भी छोड़े, एक दिन यहाँ से सब ने सफ़र किया, सारे यहाँ से निकले, कोई भूल गया मकसद आवण दा, कोई करके मकसद हल चलिया। इत्थे फरीद हर कोई मुसाफिर है, कोई अज चलिया कोई कल चलिया, जाना सब ने यहाँ से है, किसी ने यहाँ नहीं रहना। ये चल चलो का जहान है, ये रहने का जहान नहीं है।
कब्र इंतज़ार में है, वो सब के लिए एक जैसी है, वो किसी को नहीं छोड़ती। मेरे आका अलैहिस्सलाम की बेटी ज़ैनब का इंतकाल हुआ, जब उनको दफनाने का वक्त आया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर खड़े थे, आप परेशान थे कि ज़ैनब के साथ क्या होगा। जब ज़ैनब को अंदर लिटाया गया, आपने दुआ की, तो फिर आप हशाश बशाश चेहरे से वापस आए। अल्लाह के नबी को बेटी के बारे में फ़िक्र हो सकती है, मैं और आप क्या चीज़ है। मेरे अजीज़ भयो, ये मरने का जहान है, ये जीने का जहान नहीं है, ये घर मकानात बनाने का जहान नहीं है, ये कब्र बनाने का जहान है। यहाँ से सब ने चले जाना है, अमीर हो या गरीब हो, किसी ने यहाँ नहीं रहना। नमाज काम आएगी, नमाज काम आएगी, नमाज काम आएगी। उठी मोमिन बंदा रब दा, रब नु सजदा करता सही, मत आखे मैं अमीरा, अगूथी से लीरा लीरा, कबर देंदी है सख्त पीड़ा, विच कबर दे वड़ता सही। कबर दा है ना कोई टूआ, ना कोई बारी, ना कोई बूहा, कबर है बस तत्ता लूहा, विच कबर दे वड़ता सही। कबर आधी है मैं काली, पया नांग वठू है पाली, गौर से नमाजी आसन दीवे बाली, विच कबर दे वड़ता सही। नमाजी पार लगेंगे, नमाजी पार लगेंगे। जब नमाजी कबर में उतरता है तो फिर उसकी शान अलग होती है, बेनमाजी उतरता है तो शान अलग होती है। एक की कबर रोज़तुम मिन रियादिल जन्नत, एक की कबर हुफ्रतुम मिन हुफरिन नार। नेक उतरा है, फूल बिछ जाते हैं, कबर कुशादा हो जाती है, एक बागीचा बन जाती है। जब नाफरमान बेनमाजी उतरता है तो फिर कबर आपस में मिल जाती है, हत्ता तख्तलिफ फीही अज़लाउहू। अल्लाह के नबी ने ऐसे उंगली में उंगलियां डाल के दिखलाया नाफरमान आदमी के कब्र में कैफियत बताने के लिए। जब वो कब्र में जाता है तो कब्र ऐसे मिलती है, उसकी ये वाली दोनों पसलियां ऐसे आपस में मिल जाती हैं, ये पसलियां ऐसे, ये कहना आसान है। मैं बैठा हूं ना, कोई यहां से आकर हथौड़ी मारे मुझे इन पसलियों को इधर करने के लिए, और एक हथौड़ी इधर मारे, सुनने वाला भी चीख मार देगा। हथौड़ी मुझे लगेगी, चीख उसकी निकलेगी, क्यों कि ये दर्द नाकाबिले बर्दाश्त है। मेरे अजीज भाइयों, चंद हथौड़ियां मारेगा मर जाऊंगा, और वहां तख्तलिफ फीही अज़लाउहू, ऐसे ही पसलियां होती रहेंगी। मौत को भी मौत है। अल्लाह के वास्ते मेरे भाइयों, मैं भी आप भी नमाज का, शरीयत के हर हुक्म का लिहाज रख के जिंदगी गुजारें। क्यों अपने साथ ज्यादती करते हैं, क्यों अपने अल्लाह के नबी से ज़्यादा हमारा कोई मोहसिन नहीं है, आपसे ज़्यादा हमारा कोई शफीक नहीं है। वो बेचारे रोते रोते दुनिया से गए। मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, आपके आखिरी सांस से मुबारक हैं, आखिरी सांस। बाप जब मरने लगता है ना, तो औलाद करीब बैठी हो तो उनको मरते मरते अहम नसीहतें कर जाता है, बेटा बेटा मेरी छोटी बेटी का ख्याल रखना, बेटा फलां का ख्याल रखना। उसकी मरते दम की नसीहतें होती हैं। मेरे आका जब दुनिया से जाने लगे, हम आपके सारी औलाद हैं, आपने सारी उम्मत को कहा, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, जी या रसूल अल्लाह, का अस्सलाह अस्सलाह, नमाज ना छोड़ना, नमाज ना छोड़ना। मेरा नबी रोते रोते दुनिया में सांसें छोड़ते छोड़ते यही कह गया, हम हैं कि परवाही कोई नहीं उस नमाज की। मेरे अजीज भाइयो, मैं कैसे आपसे अर्ज करूँ, नमाज पार लगाती है, नमाज पार लगाती है। बेनमाजी का नाम जहन्नम में लिख दिया जाता है, नमाजी का नाम जन्नत वालों में लिख दिया जाता है। अल्लाह के वास्ते हम ऐसी ज़िंदगी गुजारें जिससे रब नाराज ना हो। हमें अभी भी बता दिया जाए ना, घंटे बाद आपकी मौत है, तो हमें टेंशन ना हो, हम कहें वो वक्त आ गया जिसके इंतज़ार में मैंने कई सर्दियाँ गर्मियाँ गुजारी हैं, मैंने सर्दियों में नमाजें पढ़ी थी, कि एक दिन रब के पास हाजिर होना है, आज मुलाकात का वक्त आ गया है। मैंने सख्त गर्मियों में रोज़े रखे थे, कि एक दिन मैंने अल्लाह से मिलना है, आज मेरी वो मौत का वक्त, अल्लाह से मुलाकात का वक्त आ गया है। खुश हो जाएगा। जब हमें कहा जाता है तुम्हारी मौत का वक्त है, मौत से पहले मौत आने लग जाती है, क्यों पता है कि आगे तैयारी नहीं है, आगे क्या होना है मेरे साथ, और क्या यहीं रहेंगे, इस जहान को छोड़कर नहीं जाएंगे, या तो मेरे भाइयों जान आना हो इस जहान से। हम कहें कौन सी जन्नत छोड़ो परे, कौन सी जहन्नम छोड़ो परे, मुझे नहीं ज़रूरत उसकी, फिर तो भाई जो दिल चाहे कर ले। अगर मौत के हाथों शिकस्त खानी है,
जन्नत और जहन्नम में से एक फैसला अपने फैसल मुकद्दर में करवाना है, पुल सिरात से गुजर कर या पार लगना है या कट के नीचे गिरना है, तो फिर ये तकब्बुर नहीं सजता इस आदमी को कि अपनी गर्दन को सीधी रखे। मेरा रब कहे हैया अलस्सला, मेरे दर पे आ सर झुका नमाज के लिए, और ये कहे मेरे पास कायम नहीं है, फिर नहीं सजती अकड़ इसको। अकड़ उसको सजती है जिसने मरना ना हो। बादशाह वो होते हैं जिनको मरना ना हो। हमारी क्या हैसियतें हैं? खलीफा अबू जाफर मंसूर का इंतकाल होने लगा, रास्ते में इंतकाल हुआ था, सफ़र में अपने खलीफा को बुलाया, महदी को जो वली अहद था, और उसके ज़िम्मे कागजात दिए और जो खसूसी डॉक्यूमेंट्स थे अपनी हुकूमत थी, और कुछ नसीहतें की। नसीहतें करते करते जब अब्बासी खलीफा का सांस यहाँ पर आया तो ऐसे आसमान की तरफ निगाह उठाई, कहने लगा अल मलिक मल्ला यमूत, बादशाह तो उसको सजती है जिसको मौत ना आए, हम भी कोई बादशाह हैं। और ज़बान लड़खड़ाई, गर्दन ढली और नीचे गिर के मर गया। मेरे अजीज भाइयों, हमें भी अकड़ सजती है, हमें भी बोल सकते हैं कि तूने मेरे जैसे देखे नहीं होंगे, तू अपनी औकात में रहे, तुझे पता है मैं कौन हूँ, तू जानता है मुझे। अफसोस की बात है, जिसने कल मौत के हाथों शिकस्त खा जाना हो, जिसने कब्र में गिर जाना हो, जिसका मुंह जाके मिट्टी को लगना हो, जिसके ऊपर मनो मिट्टी डाल देनी हो, उसको भी ये बोल सजते हैं कि अपनी औकात में रहे। भाई तू अपनी औकात में रहे, कल तक नापाक कतरा था, दो पेशाब के रास्तों से बाहर निकला है, आज तेरे अंदर एक पौ गंदगी हर वक्त उठाए फिरता है, तेरे हर सुराख से गंदगी निकलती है, तो दो दिन गुसल ना करे तेरे करीब को बैठने को तैयार नहीं होता, अपनी औकात तो पहले देख। कल मर के गलसड़ मट्टी हो जाएगा तेरा बदन, मरने के बाद दो दिन घर में रख लें, बीवी बच्चे घर में रखने को तैयार नहीं है, मुअत्तर कमरे बदबूदार हो जाए, अपनी औकात तो पहले पहचान, किसी के औकात क्या बोलता है। मेरे अजीज भाइयों, हमारी औकात जीरो है, हम कुछ नहीं हैं, हम चंद देने के चंद दिनों के लिए मेरे रब ने एक सांस का फूंका डाल दिया है, थोड़ी बहुत हरकत आना शुरू हो गई तो हम फिरौन बन बैठे, हम नमरूज बन बैठे, हमारी गर्दनों में सरिये पड़ गए कि जो रब के आगे झुकने के लिए तैयार नहीं है, इसके पास कायम नहीं है, इसकी शान के खिलाफ है। बूट उतारना और जूतों के साथ मस्जिद में नमाज के लिए आना और फिर जूते उतारना, जुराबें उतारना, फिर मस्जिद के लिए आना, ये मुश्किल है इसके लिए। अगर ये रब तुझे जूते ना देता, ये बूट ना देता, जुराबे ना देता, गरीबों की तरफ फिरता होता, फिर मैं देखता क्या करता है। अल्लाह का दिया हुआ खाकर फिर अल्लाह के आगे सर झुकाने के लिए तेरे पास टाइम नहीं है, तेरे पास वक्त नहीं है, तो भूल गया उस अल्लाह को जिसने तुझे माँ के पेट से बाहर निकाला था। अल्लाह ताला इंसान को चंद मिनट ही लूँगा, अल्लाह ताला इंसान को होश दिलाता है, कहता मेरा बंदा माँ अनसफता नहीं, मेरा बंदा शिकवा मुझे करने दे, तूने मेरे साथ इंसाफ नहीं किया। कैसे? अल्लाह फरमाता है मेरा बंदा वो वक्त तुझे याद नहीं, तुझे याद नहीं होगा मेरा बंदा जब तू माँ के पेट में आया था और तू एक कतरा था, मैंने तुझे जमा हुआ खून बनाया, फिर मैंने तुझे गोश्त का लोथड़ा बनाया, फकसौन अलइज़ाम अलहमा, हड्डियाँ बनाकर गोश्त चढ़ाया, फिर मैंने रूह फूंकवाई तो अंदर एक बदन बन गया, तेरी जो अंदर अंतड़ियाँ थीं ये आपस में चिपकी हुई थीं, मैंने अंतड़ियों से कहा था इतना सही थोड़ा खुल जाओ, इसने अभी खुराक लेनी है, तेरे जिस्म के अज़ा आपस में मिले हुए थे, मैंने कहा था तो फर्राकी अज़ा फैल जाओ, फिर तेरा एक बदन बनना अंदर शुरू हुआ, फिर तू नौ माह का हो गया, मैंने फरिश्ता भेजा, मैंने कहा जा इसको बाहर लेकर आ, इस तखलसक आला रीशत मिन जनाही, फरिश्ते ने अपने पर के ऊपर तुझे बाहर निकाला। जब तू बाहर आया मेरा बंदा तेरे पास खाने को दांत नहीं थे, लालक सिन्नुन यक्ता, तेरे पास दांत नहीं थे तू कुछ खा सकता, वलालक देर सुनता यतहन, तेरी डाढ़े नहीं थी तू कुछ चबा सकता, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने तेरी माँ की छाती में एक चश्मा पैदा कर दिया। वो कैसा चश्मा था? कहा वो गर्मियों में ठंडा होता था, सर्दियों में गर्म होता था, वो माँ तुझे उस चश्मे से दूध पिलाती थी। ऐसा ऐसा तू बड़ा होता गया, मैंने तेरे बाप के दिल में कदफ तो फी कल्बी वालिदी का रहमा, मैंने तेरे बाप के दिल में मेहरबानी डाली, तेरी माँ के दिल में ममता डाला, वो नहीं उस वक्त तक सोते थे जब तक तुझे न सुला लें, वो तेरे मुंह में लुकमा डालकर अपने मुंह को से लुकमे छीनते थे, मेरे बच्चे की दवाई लेनी है लिहाजा आज मैं ये चीज़ बाजार से नहीं खाता, बच्चे के लिए पैसे नहीं हैं, वो तेरे लिए भागे भागे फिरते थे,
वो तेरा बाप दुकान छोड़ता था, तेरा बाप कहीं जाने छोड़ देता था, मेरा बच्चा बीमार है, मेरे बच्चे के लिए कुछ चाहिए। क्या वो तेरे लिए मारे मारे फिरते थे, उनके दिलों में ये मोहब्बत किसने डाली थी का मेरा बंदा। आगे अल्लाह ने अजीब जुमला कहा, अल्लाह ने कहा तुझे खिलाते रहे पिलाते रहे, मोहब्बत में मैं डालता रहा, एक दिन आया इश्तद्दादु दुख, तेरे बाजू में कुव्वत आ गई, वकाविया ज़हरुख तेरी कमर ज़रा सीधी हो गई, और तेरे दांत काटने लग गए, तेरी डाढ़ें पीसने लग गईं, अब तू एक कड़ियल जवान हो गया, बारस्तनी बिलमासी, तो मेरे मुकाबले में उतर आया नाफरमानियाँ करने के लिए। मेरा बंदा, मैंने तुझे सारा कुछ दिया था, तू बड़ा हो गया, जब बड़ा हो गया फिर तू मेरे सामने आ गया, मैंने कहा नमाज पढ़, तूने कहा टाइम नहीं है। अल्लाह ने कहा अहादा जज़ाउ मन अहसना इलैक, मेरा बंदा जो भला करे उसका यही बदला होता है, मेरा बंदा मोहसनों को यही बदले दिया करते हैं। फिर अल्लाह ने कहा फदउनी फइन्नी करीब, कोई बात नहीं मेरा बंदा, अब भी अगर तू मुझे पुकार तो मैं माफ़ कर दूंगा। क्या रहीम रब है, कहा अब भी पुकार तो मैं माफ़ कर दूंगा, अब भी मेरे दर पे आ सर झुका दे मैं मान लूंगा। मेरे अजीज भाइयों, यही मेरी गुजारिश थी, और कुछ ना हो रब के आगे सजदा तो शुरू कर दें, नमाज तो ना छूटे इस मजमे में से किसी की, सर्दी हो गर्मी हो जो होता है होने दो, मुझे रब ने बदन दिया है, मुझे रब ने बाल बच्चे सेहत घर बार सब कुछ दिया है, ये बदन उसी का है, उसके आगे सर झुकना चाहिए। या तो उसकी ज़मीन को छोड़ दो मेरे भाइयों, या उसकी हवाएं लेना छोड़ दो, उसका पानी पीना छोड़ दो, उसके सूरज की रोशनी इस्तेमाल करना छोड़ दो, फिर जो दिल चाहे करो, उसी का खाकर उसी के आगे सर नहीं झुकता, ये एहसान फरामोशी है। तो अज़ीज़ भाइयों, मेरी आखिरी गुजारिश ये है, आखिरी गुजारिश ये, हमारे पूरे मजमे में से कोई आदमी ऐसा ना हो जिसकी फ़र्ज़ नमाज के लिए सर ना झुकता हो। पक्की नियत करते हो भाई, आज से आंदा कभी नमाज नहीं छोड़ेंगे। मज़ा तब आएगा जब सख्त सर्दी हो रब के लिए सर झुके, जब सख्त गर्मियाँ हो रब के आगे सर झुके। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।